सत श्री अकाल फ्रेंड्स, अज आप भिंडियां की सब्जी बनावांगे। आ देखो अपने घर पिछे घर के पिछे भिंडियां लाइया हुई ने। आओ अपन भिंडियां तोड़ते हैं। सब तो पहला आ देखो आ देखो आप सब तो पहला कढ़ाई रखांगे, भिंडियां नूं फ्राई करांगे। सब तो पहला तो आप कढ़ाई विच तेल पावांगे। इन्ने अपना तेल गर्म हुंदा इन्ने आप भिंडियां कट लैंदे आ। आ देखो अपना तेल गर्म हो चुकिया। हुण आपां सब तो पहलां इहदे विच भिंडियां पा के भिंडियां नूं फ्राई करांगे। सो फ्रेंड्स, जे तुहानूं साडी वीडियोज़ पसंद आउंदियां तां सानूं लाइक ते कमेंट करके जरूर दस्सिया करो ते साडे चैनल नूं सबसक्राइब जरूर कर लिओ तां जो साडी अगली वीडियो तुहाडे कोल जल्द तो जल्द पहुंच सके। ते एक बारी बना के तुसीं जरूर ट्राई करिया करो, फिर मैनूं दस्सिया करो कि तुहानूं साडी ये वीडियो किवें दी लगी। आ देखो अपनी भिंडियां फ्राई हो गईयां। हुण आपां इन्हां नूं कढ लांगे। ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਆਪਣਾ ਤੇਲ ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਕੱਢ ਲਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜੀਰਾ ਪਾਵਾਂਗੇ। आ देखो अपने लम्बे लम्बे प्याज कट के रखे हुए हैं। हुण आपां ये पा देंगे। आ देखो अपने प्याज ब्राउन होने लग गए। हुण आपां इहदे विच नमक मिर्च पावांगे। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਕੁ ਨਮਕ ਪਾਵਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਣੀ ਭਿੰਡੀਆਂ ਥੋੜੀਆਂ ਹੀ ਨੇ। ਤੇ ਇੰਨੀ ਕੁ ਹਲਦੀ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਲਾਲ ਮਿਰਚ, ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਗਰਮ ਮਸਾਲਾ, ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਆਪਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਗੀ ਮਿਰਚ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਜੋ ਆਪਣੀ ਭਿੰਡੀਆਂ ਦਾ ਕਲਰ ਅੱਛਾ ਆ ਜਾਵੇ।
ਆ ਦੇਖੋ ਆਪਾਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਆਮਚੂਰ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਇਹਨੇ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਪਾ ਦਾਂਗੇ। ਆ ਦੇਖੋ ਭਿੰਡੀਆਂ ਦੀ सब्जी बन के तैयार है। ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਇਹ ਨੀਚੇ ਤਾਰ ਲਿਆ। अपनी भिंडी की सब्जी बन के तैयार है। सो फ्रेंड्स तुसीं एक बार बना के जरूर ट्राई करियो तो फिर मैंने दस्सिओ कि तुहानूं साडी ये भिंडी की सब्जी किवें दी लगी। बहुत टेस्टी सब्जी बनी है।